नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम कस्तूरी भूषण रस के बारे में चर्चा करेंगे। यह रस घनघोर खांसी हो, भयंकर श्वास हो, कठिन बुखार हो, कठिन जुकाम हो, इन्फ्लुएंजा की यह रामबाण दवा है। सुप्त नाड़ियों को, कमजोर नाड़ियों को यह मजबूत बनाता है और रक्त का संचार अच्छा करता है। कफ, वातजन्य रोग, मंदाग्नि, पित्त वाला कफ का अधिक रोग, त्रिदोषज रोग, घनघोर खांसी, श्वास क्षय, विषम ज्वर आदि रोगों का यह नाशक है। श्लेष्मिक या बात श्लेष्मिक ज्वर की यानी कि इन्फ्लुएंजा प्रथमावस्था में तंद्रा, कांस, दर्द आदि लक्षण हो, ज्वर ताप अधिक हो तो इसका सेवन करना चाहिए। इसी प्रकार श्लेष्म प्रधान या बात श्लेष्म प्रधान संधिपात ज्वरों की प्रथमावस्था में कांस तथा सिर में दर्द, पूरे शरीर में दर्द, पीठ में दर्द आदि लक्षण होने पर 1 से 3 डिग्री बुखार हो तो इसका सेवन करना चाहिए। त्रिदोष यानी संधिपात ज्वर, जिस समय हाथ पैर ठंडे हो रहे हों या नाड़ी की गति क्षीण होती जा रही हो, उस समय कस्तूरी भूषण रस देने से नाड़ी की गति ठीक हो जाती है और हाथ पैर भी गर्म होने लगते हैं। संधिपात ज्वर में अवस्थानुसार दूसरी औषधियों का तो प्रयोग करते ही रहना चाहिए, किंतु साथ ही कस्तूरी भूषण रस का प्रयोग करते रहने से संधिपात ज्वर में नए उपद्रव नहीं बढ़ पाते हैं। सूखा रोग और सूखा युक्त विषम ज्वर में और काश श्वास में भी इसके सेवन से लाभ होता है। लगातार बुखार बने रहना अर्थात मोती झहरा, टाइफाइड में लौंग के पानी के साथ सुबह शाम सेवन कराने से सभी दोषों को पाचन होकर ज्वर ठीक हो जाता है। इसके सेवन से द्वारा से ज्वर आने की और इन सभी उपद्रवों की संभावना भी नहीं रहती है। कस्तूरी भूषण रस, रस सिंदूर, अभ्रक भस्म, सुहागे की खील, कस्तूरी, सौंठ, पीपल, काली मिर्च, दंती की जड़, भांग के बीज, कपूर आदि के मिश्रण से यह गोलियां बनाई जाती हैं। कस्तूरी भूषण रस की 1 से 2 गोली सुबह शाम अदरक का रस और शहद के साथ प्रयोग करने से अत्यंत लाभ होता है। कस्तूरी भूषण रस कई प्रतिष्ठित आयुर्वेदिक कंपनियों द्वारा निर्मित किया जाता है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर्स अथवा ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब